सप्लाई लाइंस ट्रक्स। दर्शकों, मुझे आप सबकी मदद चाहिए इस वीडियो को सरकार तक पहुंचाने के लिए। ये वीडियो आप देख रहे हो facebook.com/आर्मप्रेस पर और यूट्यूब चैनल आर्मप्रेस टीवी पर। हमें सरकार का अटेंशन चाहिए सप्लाई लाइंस पे। बहुत सारी जगह पे राशन ख़त्म होता जा रहा है। ये अलग अलग जगहों से मुझे सुनने को पड़ रहा है। इतने सारे लाखों ट्रक हैं जो स्टेट बॉर्डर्स पे खड़े हैं। सुनने में तो मुझे ये आया है कि वो ट्रक्स के जो ड्राइवर्स हैं वो अपने ट्रक्स को लॉक करके किसी ना किसी तरह अपने गांव वगैरह में चले गए हैं। अब इंटर स्टेट बॉर्डर्स बंद हैं, ट्रकों में माल फंसा हुआ है। 4 घंटे का समय दिया गया था, लॉकडाउन कर दिया गया था। अब इसके दौरान इतना सारा जो माल ट्रकों में, मेरे हिसाब से तो करीबन 3-3.5 लाख ट्रक होने चाहिए जो बॉर्डर्स पे, रोड्स पे इस वक्त खड़े हुए हैं। और इन सब ट्रक्स में वो माल है जो दवाइयाँ हैं, जिसमें ग्रोसरीज हैं, जिसमें बहुत सारी खाने पीने की वस्तुएं भी होंगी, पक्का होंगी। मेरे एक दोस्त ने मेरी आज चर्चा हुई मेरे एक दोस्त के साथ। उन्होंने बोला कि एक केमिस्ट की दुकान पे ये हालत आ गई है कि पैरासीटामोल भी ख़त्म हो गई है। और जब उन्होंने अपने केमिस्ट भाई ने अपने होलसेलर से बात करी, डिस्ट्रीब्यूटर से बात की, तो उन्होंने कहा कि उनके पास भी ज़्यादा स्टॉक अब नहीं बचा है। तो कहीं ना कहीं जल्द से जल्द हमें अपने देश की सप्लाई लाइंस जो हैं, ट्रक्स और ट्रेन्स, इनको चालू करना पड़ेगा। प्लीज़ मेरी मदद करो, इस वीडियो को शेयर करके सरकार तक पहुंचाओ। ऐसा नहीं है कि सरकार को पता नहीं है, लेकिन सरकार को एक रिमाइंडर देना है कि रियलिटी जो है वो ज़मीन से क्या रिपोर्टें आ रही हैं। मेरा काम इस टाइम पे सरकार को पूरा सपोर्ट करना है। आई थिंक वी शुड ऑल स्टेप फॉरवर्ड एंड वर्क विद द गवर्नमेंट। हाँ, अगर सरकार, ऐसा नहीं है कि सारे काम ठीक करेगी, लेकिन सरकार ने भी तो कभी पहले ये सिचुएशंस देखी नहीं है। तो कहीं ना कहीं से जो मुझे इनपुट्स मिलती जाती हैं, मैं आपके सामने ये छोटे छोटे वीडियोज़ में लाता रहता हूँ, ताकि सरकार को कहीं ना कहीं एक मैसेज देते रहें हम सब कि ये ग्राउंड रियलिटी है, ये ग्राउंड की रिपोर्ट्स हैं। सरकार अपने जो भी उनकी समझ हो उस हिसाब से निर्णय लें और जनता के हित में निर्णय लें। कहीं ना कहीं कालाबाजारी भी बढ़ती जा रही है, इसमें भी कोई शक नहीं है। और ये सब आप उतना ही जानते हैं जितना मैं जानता हूँ। हम सबको पता है कि कालाबाजारी बढ़ रही है, हम सबको पता है कि सप्लाई लाइंस जो हैं और माल मिलना कम होता जा रहा है। तो इस सब को रोकना है। कोरोना से तो लड़ना ही है, लेकिन कोरोना के जो आफ्टर इफ़ेक्ट्स हैं, जो इकोनॉमी के ऊपर इफ़ेक्ट्स पड़ रहे हैं, उनसे लड़ना भी इस वक्त उतना ही ज़रूरी है जितना कोरोना से लड़ना ज़रूरी है। क्योंकि कोरोना तो एक मेडिकल चीज़ है, आज नहीं तो कल तो उसकी दवा निकलेगी। लेकिन अगर आपकी इकोनॉमी बैठ गई तो उस इकोनॉमी को रिवाइव करना बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो प्लीज़ शेयर दिस वीडियो सो दैट इट रीचेज सम रिस्पॉन्सिबल पीपल इन द गवर्नमेंट। जय जनता, ठोको शेयर।